15 शीट लगते होंगे। हाँ 15 शीट लगते हैं। क्या मजदूरी जैसे करा दो काम तो कराना है। मतलब करा काम करो। बारिश की तरफ से पूरा ये हमारे टीना करके टीना वीना गिर गया पूरे, और बहुत नुकसान हुआ हमारा। और हमारे को बच्ची को मार लगा। आपको कहाँ लगा मार? मेरे को यहाँ लगा पीछे, टीन गिरी कुछ पीछे। कुछ जानी नुकसान हो आप लोगों का? ज़्यादा तो नहीं हुआ हमारा कुछ। अभी अहमद बलाला साहब आए थे, अभी क्या बोल के गए? बोले कल जो भी है कल करा देंगे, आपका जो भी नुकसान हुआ पूरा हो जाएगा। अहमद बलाला साहब की तरफ से कराते हो? की तरफ से होंगे, अहमद बलाला की तरफ से।